अल्लाह तुम्हारी वो सारी दुआएं जो तुम कितने सालों से मांग रहे हो ऐसे कबूल कर लेगा एक दिन कि तुम्हें पता भी नहीं चलेगा कब दर्द के सजदे शुक्र के सजदों में बदल जाएंगे। ज्यादा सोचना तुम्हें खत्म कर देगा। बस दुआ करो और सब कुछ अपने रब्बुल आलमीन पर छोड़ दो। वो जो इतनी बड़ी कायनात को रंगों से भर सकता है, तो क्या इसे तुम नजर नहीं आते? क्या इसे तुम्हारी बेबसी नजर नहीं आती? तुम्हें क्यों ऐसा लगता है कि वो तुम्हें बेयारों मददगार छोड़ देगा? क्या वो तुम्हारी जिंदगी ऐसे ही बेरंग रहने देगा? बस अपने रब पर यकीन रखो।